कौन है? ओह इनका नाम तो चंदा है। ओ नो ये कौन है? इनका नाम तो बिंदा है। चलो चलो चंदा तुम बताओ क्या हुआ? हमारे बच्चे को घुमाने के लिए ले जाओ, घुमाने के लिए। ओ नो चंदा तो बोले हमारे बच्चे को घुमाने के लिए ले जाओ। आपके बच्चे कहाँ पर है? नीचे नीचे घर में देखो, घर में हमारे बच्चे। ओ नो ये बोले हमारे घर में है बच्चे। ओ वाह देखो देखो कितने सारे बेबी हैं इनके पास तो। ओ ये देखो इनके पास तो बहुत सारे बच्चे हैं। ओ चिंकी मिंकी रिंकी तुम्हें कहाँ पर जाना है? हमें तो घूमने के लिए जाना है, घूमने के लिए। भैया जल्दी ले चलो। ओ नो तुम्हें घूमने के लिए किस पर लेके चले जल्दी बताओ। हमें तो बस पर जाना है, बस पर। ओ नो ओ डब्लू ओ बबलू तुम कहाँ पर जाओगे? हमको भैया चलो, हमको भी जाना है, हमको भी जाना है, हमको भी जाना है। ओ नो ऐसा नहीं करते, चलो चलो तुमको भी चलना है। हाँ मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। ओ मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। ओ नो ये बोले मैं नहीं जाऊंगा। चलो चलो तुम तो यहीं पर रहना। चलो चलो बेबी पहले तुमको लेकर चलते हैं। हाँ ठीक है चलो चलो। ओ बेबी तुम किस पर जाओगे? बस पर जाऊंगी, बस पर। चलो चलो आपके लिए तो बस लाएंगे, बहुत प्यारी प्यारी बस। ओ वाह देखो देखो कितनी सुंदर बस है। ओ नो एक नहीं दो बस है। इनके ऊपर कौन है? ओ देखो देखो ये कौन है? तो डोरेमोन और मिक्की माउस। ओ तुम कहाँ पर जा रहे हो? हम तो ढोल बजाने जा रहे हैं, ढोल। ओ नो ये बोले ढोल बजाने जा रहा हूँ। चलो चलो तुमको तो बाद में लेके चलेंगे मिक्की माउस और डोरेमोन को। चलो चलो पहले तो बेबी की बस को लेके चलेंगे। चलो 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 बेबी की बस जल्दी चलो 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 चलो। ओ वाह चलो चलो बेबी जल्दी से बैठ जाओ। ठीक है जल्दी से बैठेंगे, जल्दी से बैठेंगे। बैठो बैठो जल्दी बैठो, जल्दी बैठो। ओ बैठो बैठो बैठो। ओ वाह देखो देखो ये तो बैठ रहे हैं, जल्दी बैठो बेबी। ओ बेबी सो मत, आपको सोना नहीं है यहाँ पे। चलो चलो देखो देखो बेबी तो बैठ चुकी हैं बस पर। चलो चलो बेबी चले। हाँ भैया जल्दी से चलो, जल्दी से चलो, जल्दी चलो जल्दी, हमें तो बहुत दूर जाना है घूमने के लिए। ओ नो बेबी बोली है बहुत दूर जाना है। चलो चलो बेबी को तो लेकर चलेंगे। बेबी तुम तो बैठ जाओ। ओ वाह चलो चलो बेबी चले तुमको लेकर। हाँ जल्दी चलो। और बिट्टू तुम कब जाओगे? हमको बाद में लेके जाना, पहले मेरी सिस्टर को ले जाओ, सिस्टर को। ठीक है ये बोले मैं सिस्टर को ले जाओ, जल्दी से ले जाओ। चलो चलो तुम तो जल्दी से चलो, चलो चलो जल्दी चलो चलो चलो। ओ नो ये क्या? ये तो सारी बेबी गिर रही है। बेबी तुम क्यों गिर रही हो? हम बस में नहीं ट्रक में जाएंगे, ट्रक में। चलो चलो आपके लिए ट्रक लाना पड़ेगा। ट्रक कहाँ पर है? ओ वाह ये देखो ये तो बहुत बड़ा ट्रक है। चलो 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 ट्रक वाले भैया तुम तो आगे आ जाओ, आगे। ओ जल्दी खड़े जाओ बेबी तुम तो इसमें बैठ जाओ। ठीक है जल्दी बैठेंगे हम तो। जल्दी बैठो, जल्दी चलते हैं, फिर जल्दी चलेंगे आपको लेकर। ओ वाह देखो देखो बेबी तो बैठ चुकी हैं। ओ वाह बेबी अब तो खुश हो तुम? हाँ अब तो बहुत खुश है। चलो चलो बस वाले भैया तुम तो बिट्टू को ले जाना, अभी बिट्टी को ले जाना। चलो चलो ट्रक वाले भैया चलते हैं तुमको लेकर। चलो चलो बेबी तुम तो पकड़ के रहना आराम से। ठीक है चलो चलो जल्दी चलो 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 चलो। ओ नो ये क्या? ओ बेबी ये क्या है? बेबी जल्दी बताओ क्या है ये तो पैरट है, पैरट। ये तो बहुत अच्छे पैरट है, बहुत सुंदर पैरट है। ओ नो बेबी तो बोली है बहुत अच्छे पैरट है। चलो चलो बेबी और आगे चलते हैं। चलो चलो जल्दी चलो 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 जल्दी चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ नो ये क्या? बेबी रास्ते में ये क्या आ गया? ये तो थार कार है भैया, थार कार। ओ नो ये थार कार के सामने क्या है? ओ ये देखो ट्रैक्टर। ओ नो ट्रैक्टर के ट्रैक्टर क्यों खड़े हैं? देखो देखो इनके पीछे तो ट्रक भी है। चलो चलो इनको तो देखेंगे आगे जाके क्या है। ओ नो ये क्या? ये देखो हल्क भाई तुम कहाँ पर जा रहे हो इसको लेकर? मैं तो इसे जंगल में लेकर जा रहा हूँ, जंगल में। ओहो हल्क भाई बोले मैं तो जंगल में लेकर जा रहा हूँ। जाओ जाओ हल्क भाई तुम तो इसको जंगल में छोड़ आओ, जल्दी जाओ जल्दी जाओ जल्दी जाओ जल्दी जाओ। ओ जाओ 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 जाओ। ओ नो ये देखो कितने सारे जानवर। चलो चलो हल्क भाई इसको तो यहीं पर छोड़ दो, तुम यहीं पर छोड़ दो। ओ वाह जाओ जाओ हल्क भाई तुम तो मट्टी बनने के लिए चले जाओ, जाओ जाओ। ओ ये देखो चलो चलो तुम तो ऐसे चले जाओ, जाओ जाओ। ट्रैक्टर वाले भैया तुम तो चले जाओ, जाओ जाओ जल्दी जाओ। ओ नो जीप वाले भैया तुमको कहाँ जाना है? जाओ जाओ तुम्हें तो बहुत दूर जाना है, जाओ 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 जाओ। ओ जाओ। ओ नो ये क्या? ये देखो ट्रक। चलो चलो ट्रक वाले भैया तुम भी चलो, चलो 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 चलो। ओ वाह चलो चलो बेबी तुम भी चली जाओ। ठीक है हम जाते हैं। चलो चलो बच्चों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय बच्चों।